14 मौतों की हमको रिपोर्ट हुई है, जिनको हमारे यहाँ से स्वच्छंदा राशि स्वीकृत हो चुकी है और उनके अकाउंट्स में भी पैसा पहुँच गया है। 8 बच्चे अभी नागपुर हॉस्पिटल में भर्ती हैं छिंदवाड़ा के, और उनके लिए हम लोग सतत निगरानी के लिए एक टीम भी गठित कर दी गई प्रशासनिक स्तर पे। उसमें डॉक्टर्स हैं और कार्यपालक मजिस्ट्रेट हैं, और जो उनके स्वास्थ्य परीक्षण के लिए सतत रूप से निगरानी रख रहे हैं और उनके जो भी आवश्यकताएं हैं उसकी पूर्ति करेंगे, उनके अभिभावकों के संपर्क में भी रहेंगे।